यार मेरे पास ना एक ये सोलर बॉक्स ठीक होने आया है, ठीक है। देखें यार, इतने नाड़ी लोग हैं। मतलब मेरे पास लेके आया है मसला जी, ये ना आवाज इसकी नहीं आ रही, हरी लाइटें जल रही हैं। तो कहते जी इसका पता नहीं आईसी शॉर्ट हो गया, ये हो गया। तो मैंने चेक किया तो उसमें ना वोल्टेज पूरे नहीं थे आया, इसकी बैटरी के वोल्टेज थे 3.5। ठीक है, तो जाहिर सी बात है जब तक पूरे वोल्ट नहीं होंगे तब तक काम नहीं करेगा। तो मैंने अच्छे तरीके से इसे चार्जिंग लगाया थोड़ी देर के लिए। तो जो चार्ज लगाया तो जनाब मेरा आई थिंक डब्बा जो है ना सही वर्क कर रहा है। ठीक है, तो अगर आपका भी इस तरह का कुछ हो तो सबसे पहले इसे चार्जिंग लगाएं, फिर इसमें कोई फॉल्ट ढूंढें।